बस मैं फ़िलहाल अपना फर्स्ट सर्विस के लिए आया हूँ। मैं यहाँ वेटिंग रूम में बैठा हूँ और अपना बाइक जो है मैंने सर्विस के लिए दे दिया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर ही बैठा हूँ वेटिंग रूम में। तो यहाँ पे सर्विस हो रहा है गाइस। देख पा रहे हो गाइस, यहाँ पे सर्विस हो रहा है। तो हीरो का सर्विस जो है यहाँ पर हो रहा है और मैंने अपना बाइक दे दिया। बट मेरा बाइक एक कोना में है, ठीक है। तो फिलहाल मैं सर्विस देने के लिए आया हूँ। এসে গেছে ওরিয়েন্ট এরোসাইকেল এর রিভার্স এরোফয়েল ব্লেড একে করে তুলেছে ইন্ডিয়ার সবচেয়ে সাইলেন্ট রিয়েলিটি ব্যান্ড। ऐसे रूम में है और यहाँ पर टीवी चल रहा है और पूरा एसी लगा हुआ है। एयर कंडीशन है, अच्छा लग रहा है। बैठा हूँ काफ़ी टाइम से वेट कर रहा हूँ यहाँ सर्विस की।